किसी को तकलीफ देने वाला शख्स कभी राहत नहीं पा सकता। अगर तूने किसी की रात की नींद खराब कर दी है तो तू अपने बेड पे आराम से सो जाए, ये हो नहीं सकता, ये मुमकिन नहीं है। किसी के बच्चों का रिस्क छीन कर जो अपनी औलाद के लिए मकान बनाता है, उसके बच्चे उस घर में कभी भी खुशहाल जिंदगी नहीं बसर कर सकते। ये कैसे मुमकिन है कि किसी शख्स के लिए कोई शख्स घड़ा खोदे और फिर वो ये कहे कि मुझे कभी ठोकर भी ना लगे।